यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे हो आप लोग। तो आज वाले न्यू वीडियो में मैं बता रहा हूँ, ये है मेरी 6 साल पुरानी आईडी जो मुझे 2 दिन पहले ही लॉगिन करी। मैंने सोचा यार ये आईडी का क्या हुआ होगा, जो मेरी डेविल वाली आईडी उसका क्या हुआ होगा भाई। तो भाई देखो, मैं लौता यूट्यूबर जो फ्री फायर के हजारों आईडी में खेल चुका होगा। मतलब मेरी कोई फिक्स आईडी रहती नहीं है, उसका अंदर ज़्यादा कुछ कलेक्शन भी नहीं है, क्योंकि ये मैंने 6 साल पहले बनाई थी और 6 साल के पहले ही छोड़ दी। मतलब बनाई थी ऐसे टाइम पास के लिए बनाई होगी आईडी, और ये आईडी मैंने छोड़ दी जस्ट क्योंकि दूसरी आईडी थी जो जो मेन आईडी थी, और ये आईडी कभी मेन हुई नहीं। इसके अंदर कलेक्शन देख रहे हो कितना ओल्ड है, ये लड़की का बंडल भी बहुत ओल्ड है। तो इसके अंदर ये एक मनी हाइस्ट के टाइम पे आया हुआ इमोट है, फिर ये बैनर अवतार है, ये रिकॉल वाला अवतार है, और इसमें ये बंडल मेरा फर्स्ट स्पिन में निकल गया था। डायमंड रॉयल का बंडल है, फर्स्ट स्पिन में निकल गया था, वो भी फ्री वाले स्पिन में, वो वाउचर वाले में। तो चलो भाई, मैं कह रहा था कि ये बुया पास में मेरी दूसरी ओरिजिनल वाली आईडी में निकाल लूँ, और मैं ये निकालने के सोच तो ना हूँ। ये एक ही इमोट है यार, मेरे को सोच रहा हूँ मैं ज़्यादा इमोट निकालूँ। और ये 6 साल वाला बैच का ऑरा ही कुछ अलग है। हम अभी इसका ऑरा डिफाइन करेंगे थोड़ी देर में। हाँ गाइस, और तब तक मैं यहाँ पे देख लो, मेरी आईडी पे मैं कल ही मास्टर पहुंचा हूँ। मतलब मैंने कहा यार ये आईडी मिल गई तो इसकी आईडी, इसी आईडी में पूरी दिन थोड़ी खेलेंगे, तो मैंने इसमें मास्टर लगा दिया। और पूरा रश का पूरा 14 है, रश का भी देखो 14 है, और इसमें 5 साल ही पुराना है। मैं क्या करूँ यार। तो अब पहुंच ही गया हूँ तो फिर बढ़िया है ना। तो मैं इसमें गेम कम खेला करूंगा, मेरे हिसाब से कम ही खेलूँ। अब इसमें ही मैं हीरोइक पहुंचाऊंगा, और इसमें प्राइम बैच 2 जाने वाला हूँ मैं, थोड़े टाइम है। और भाई मेरे मुंह में छाले पड़ गए ना यार, मेरे को बहुत बोलने में फा नहीं रहा है। तो मैं इसमें प्राइम बैच 2 जाऊंगा, जिससे मैं इसके थोड़े प्रिविलेजेस उठा पाऊँ, क्योंकि पहले में तो कुछ है नहीं, खाली बैनर अवतार मिल रहा है, फालतू ही है। तो ठीक है गाइस, तो अभी मैं प्राइम बैच 4 करूंगा बहुत टाइम बाद। वो भी मेरी ओरिजिनल जो मेरी आईडी है, इसमें तो मैं प्राइम बैच 1 पहुंचा सकता हूँ, प्राइम बैच 2 पहुंचा सकता हूँ ज़्यादा में ज़्यादा, पर 3 नहीं पहुंचा पाऊंगा, क्योंकि फिर ओरिजिनल आईडी में ही कर लूँ। ये निकाल लूंगा, लेवल अप पास कभी निकाली ही नहीं, क्योंकि खेलता ही नहीं हूँ। बेस्ट डील करके है 443% वाला करके कुछ। तो ये नहीं मेरी आईडी होगा। ये रैम्पेज वाला भी मेरे पास पता नहीं है या नहीं है। हाँ चलो गाइस, स्टार्ट करते हैं गेम ही। पर मैं सोच रहा हूँ ये बुया पास का तो सिलसिला सही है, ये तो उस आईडी में निकाल लूंगा। पर ये बंडल मेरे को गट फीलिंग दे रहा है कि ये पहली स्पिन में से शायद निकल सकता है, पहली या दूसरी स्पिन में निकल सकता है अगर मैं करूँ तो क्या कहते हो गाइस, करूँ, क्योंकि ये बंडल मेरे को इतना ज़्यादा तो कहीं बढ़िया नहीं लगा। ब्लू बॉल सही लगी, बंडल मेरे को बढ़िया नहीं लगा। मैं सोच रहा हूँ आगे कोई लेजेंडरी बंडल आए तो फर्स्ट स्पिन में निकाल दूँ, और ये लक मेरा अभी तक ही रहेगा। और ये एक ही ग्लू वॉल की स्किन है जो फ्री में मिली थी, बंकर ग्लू वॉल, फिर एक ग्लू वॉल लाल ड्रैगन वाली ग्लू वॉल, और ये वाली ग्लू वॉल मिली थी, और कोई स्किन नहीं है मेरे पास। बस इतना ही कलेक्शन है। ये भी उड़ा देते, इसे भी क्यों छोड़े भाई। स्पिन टू विन कुछ भी मिलता है भाई, अभी मेरे को तकलीफ बहुत हो रही है। तो चलो गाइस, सीधा गेम ही स्टार्ट करते हैं अब। फ्री फायर इंडिया इज 6 साल पुराने टाइटल का तो ऑरा ही कुछ अलग है गाइस, इसका ऑरा ही कुछ अलग है। तो इसके लिए आज हम बनेंगे वन टैप किंग। यस गाइस, मैं बनूंगा आज वन टैप किंग। तो जब भी वन टैप मूवमेंट आने वाला होगा, एक अलग ही ऑरा दिखेगा गाइस। तो मैं इसे ऐसे ही नहीं जाने दूंगा, मैं सब वन टैप से ही ख़त्म करूँगा। देख रहे हो यार, मेरे से गन भी स्विच नहीं होती है सही से, क्योंकि अभी भाई गेम प्ले मेरा ख़राब हो चुका है। आप लोग को क्या लगता है, मेरा गेम प्ले पहले अच्छा था या अभी अच्छा वैसा ही वैसा गेम प्ले? क्योंकि मैंने गेम छोड़ दी थी, जैसा कि आप लोगों ने देखा, क्योंकि मैं यूट्यूब पर वीडियो ही नहीं डालता था। ऑब्वियसली वीडियो नहीं डालता हो तो गेम भी नहीं खेलता हूँगा, क्योंकि भाई जो प्रॉब्लम्स है ना वो मैं आपको अभी बता नहीं सकता हूँ, क्योंकि ऐसे टाइप की प्रॉब्लम है
ये मेरा, मैं तो अभी एक मेजर लेवल पे हूँ। एक ऐसा स्टैंडर्ड है मेरा, मतलब ऐसा अभी मैं स्कूल में 10th में आने वाला हूँ, तो अभी तो 9th चल रहा है मेरा। तो इन डेज में मैं कुछ कर नहीं सकता, और उसे मैं मैडी मार लेने देता हूँ, क्योंकि अगर वो मैडी मार लेगा तो फिर मैं सब वन टाइम मार पाऊंगा। तो अभी मैं 10th में हूँ ना, तो यार मेरे को वही चीज़ है ना भाई, फोकस करना पड़ता है, इसलिए वीडियो भी मैं एडिट नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि वीडियो एडिट करने में भी टाइम जाता है, गेम प्ले में भी टाइम जाता है। गेम प्ले में तो टाइम पास हो जाता है, पर वही तो चीज़ है, टाइम पास हो जाता है। ओ भाई क्या मस्त घंटा मार दिया बातों ही बातों में। और भाई अभी मैंने 6 years ओल्ड का ऑरा दिखा दिया इसे, मतलब देखो मैं ऐसा शो ऑफ नहीं कर रहा हूँ, मेरे को खुशी हो रही है कि मेरे पास ऐसी कोई आईडी भी थी जो 6 years ओल्ड मेरी खुद की आईडी है। लिटरली गाइस 6 years ओल्ड एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ये गेम पहले यूट्यूबर्स की वजह से फेमस हुई है। अले ले भाई ले, तू देखिए देख, ये देख ले बेटे, क्या ही करेगा, वो भी चल रहा होगा भाई। ये तो कोई वन टैप किंग आ गया है क्या भाई? भाई फायर गेमिंग द वन टैप किंग। यस गाइस, थोड़ी एडिटिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि भाई यहाँ पे एडिटिंग नहीं चल रही है, ऐसा क्यों लग रहा है मेरे को गाइस। भाइयों मैं नेक्स्ट वीडियो में मेक श्योर करूँगा कि मैं थोड़ी अच्छे से एडिटिंग करूँ। मतलब देखो मुझे समझ में नहीं आ रहा है, अभी मेरी एग्ज़ाम्स चल रही है, तो भी मैं यहाँ पे वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि भाई मेरे को वीडियो बनाने की आदत पड़ चुकी है, तो वीडियो तो बनाना पड़ेगा। ये पहले से वन टैप मारूँ, अरे भाई लग जाता नहीं है ना कभी, वन टैप मेरा लगता नहीं है ना जल्दी से। तो देखो भाई ये क्या, मैं कस्टम की आदत, अरे मेरे दोस्त ना हर जगह पे कस्टम, अरे यार ये साला नूबड़ा बॉडी कर रहा है वन टैप। अरे काज का वन टैप भी बन गया, आजकल सब वन टैप मारने के लिए भाई मरते हैं भाई, सब वन टैप। अबे भाई आ जाओ, चल कस्टम में आ जा। अगर मैं भाई बॉडी का रख देता हूँ ना, बॉडी ऑन रख देता हूँ ना, तो बंदे लोग कस्टम बैक कर देते हैं। लिटरली ब्रो मेरे को पसंद ही नहीं, क्योंकि पहले के टाइम पे सब बॉडी हुआ करता था ना, कि ऐसे सभी अपन के टाइम। अभी का ये नए बच्चे लोग आ गए ना भाई, मेरे खुद के दोस्त भी अभी खेलने चालू किया, मुझे उनसे बहुत नफरत है ब्रो। कि देखो भाई तुम न्यू प्लेयर हो तो ओल्ड प्लेयर को क्यों ऐसा कहते हो कि भाई हमारी तो आईडी बैंड हो गई है भाई, हम तो पहले खेलते थे। अरे यार ये साला हैकर है क्या, तू हैकर है क्या? नहीं भाई ये दिमाग खराब कर रहा है मेरा, ये हैकर है क्या साला, हैकर नूबड़ा। अभी मेरे पास ये छक्का वाला इमोट भी नहीं है जो छक्के की तरह ताजा हो जाता है। मैं 6 years ओल्ड हूँ गाइस, मैंने प्रूव कर दिया गाइस मैं 6 years ओल्ड हूँ। वैसे मैं 7 years ओल्ड हूँ, 7 years ओल्ड प्रूव करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ यार। हाँ इसी आईडी को 7 years ओल्ड होने दो, फिर उसके बाद मैं बता दूंगा 7 years ओल्ड हूँ, मतलब 8 years, तब तक तो 8 years ओल्ड आ जाएगा यार। भाई मैं कैसा प्रूव करूँ यार, अभी तुम्हें मेरी MLA करके आईडी हुआ कर देती। मैं सीज़न 3 का या सीज़न 4 का प्लेयर हूँ यार, मेरे को जहाँ तक याद है यहाँ, क्योंकि मैं तब तो बहुत छोटा हुआ करता है यार, तब कौन ऐसे खेलता है भाई। AWM किंग से पंगा लेगा क्या छोरे, AWM किंग से पंगा लेगा भाई। AWM तो मेरे हाथ में मक्खन की तरह चलती है। अब मेरे पास वो सप्रेसर वाला कैरेक्टर नहीं है ना, तो सप्रेसर वाला कैरेक्टर से भाई मतलब दिल होता था यार। अब इसका क्या मतलब, ये मैंने क्यों किया यार, हटा देने दे डिफ़ॉल्ट। तो बंदा कब से मेरी मार चुका होता अभी तक तो मुझे भाई। अरे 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 भाई मैं क्यों एकदम प्रो प्लेयर की तरह खेल रहा हूँ भाई, मैं एकदम प्रो प्लेयर की तरह क्यों खेल रहा हूँ। अरे भाई ले भाई, इसे तो मैंने उससे भी मार दिया, बिना स्कोप ऑन करे वो होता है ना, उससे भी मार दिया भाई यार। मतलब तो क्या ही इज्जत बैटरी है। अब इसे ऑन करने ऑफ कर देना दो भाई, ऑन या ऑफ जो भी था। ये देखो मनी आइस्ट के टाइम पे ये इमोट आया था, मुझे अभी भी याद है, शायद तभी आया था ये इमोट मनी आइस्ट के टाइम पे। तो ये आईडी तो मैंने कभी मनी आइस्ट के टाइम पे लॉगिन की भी नहीं है ब्रो। अबे यार मेरा मूवमेंट कितना घटिया हो चुका है भाई, कितना कम FPS हो गया है। देखो भाई जिस तरीके से मेरा गेम प्ले है ना ब्रो, मुझे एकदम दुख होता है, क्योंकि थोड़े टाइम पहले 2023-24 में मैं इतना सही खेल रहा था, फिर मैंने पता है ना भाई यार मैंने गेम छोड़ दी थी, मैं यूट्यूब कम्युनिटी छोड़ दी थी। मैंने आपको एक पोस्ट भी डाला था आई एम बैक करके, वो भी पोस्ट मैंने डाला, उसके बाद भी मैं बहुत टाइम लगा मुझे आने में यूट्यूब पे। और ये वीडियो भी आप देख लोगे तब तक तो भाई ओ भाई मैं क्या हैकर के साथ खेल गया भाई, OP प्रो
ये गेम तो बुरा हो गया। चलो गाइस ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। मैं ऐसे कैसे कह सकता हूँ भाई, क्या पता यहीं पे ख़त्म हो गया हो। देखो ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। थैंक यू।